Am I audible now? Yes. Am I audible? Yes, ma'am. Okay. Yes. Your voice is cracking. My voice is cracking. Oh, God. So, possibly some kind of network issue at my end. Just pray to God that everything goes on fine. So, yes, I begin with Dr. Prateek Jariwala's introduction. I'm so sorry that, some kind of technical issues. So, yes, welcome Dr. Prateek Jariwala. He's an MD in pathology, and we all, at least the ones from Mumbai, are well aware of Jariwala Laboratory. So, he's the director of Dr. Jariwala Laboratories and Diagnostic LLP. Dr. Jariwala Laboratory is a 40-year-old pathology laboratory offering a wide variety of specialized and routine tests. It's a NABL accredited and is known for its world-class quality and reasonable cost. Reports generated by the laboratory are accepted internationally. The laboratory is one of the few premier laboratories in the country to have offered COVID testing during the ongoing pandemic and have been on the forefront of fighting the disease in North Mumbai. And yes, sir, a big applause for that. Yes, I mean, we have all been through it. Each one of us present here, at least from Mumbai, specifically from Borivali, Dahisar, Kandivali area, have utilized your service. And I welcome you to the session today. So all over to you, sir. Thank you, Shilpa, madam. Am I audible? Yes. Yeah. Okay. So thank you for the kind introduction. And it is my pleasure to be present here today. I have been asked to speak on the tests which are involved for COVID. And I have also been requested ki aap ho sake utna maximum Hindi mein baat kijiyega. So which is... So I'm going to try and speak in Hindi as much as possible. Ho sake utna main Hindi mein baat karne ki koshish karunga. But as you are all aware, we are discussing medical terminologies. So my apologies in advance because I will main beech mein English apne aap hi shuru kar jaunga subconsciously. So apologies for that. And let us begin without wasting further time. Would share my screen now. Friends, we will take the questions. Sab sir ka ek baar presentation ho jaye, uske baad hum as usual questions lenge. Yes, doctor. Mera screen PowerPoint presentation dikhai de raha hai sabko. Shilpa madam, can you confirm that? Yeah, it has not been seen. It's not seen. One second. अच्छा अभी आ रहा है? Yes, अभी दिख रहा है. Okay. Okay, so शुरू करते हैं. आज हम बात करने वाले हैं कोविड टेस्ट के बारे में. कोविड डायग्नोसिस के लिए कौन कौन से टेस्ट किए जाते हैं और एक बार जब कोविड किसी को हो जाता है तो उसके बाद फॉलोअप के लिए कौन कौन से टेस्ट किए जाते हैं. तो जैसे हम सबको पता है कि कोविड प्राइमरली एक रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है, मतलब के लंग्स को अफेक्ट करता है सबसे ज़्यादा. लेकिन पिछले एक डेढ़ साल के एक्सपीरियंस में ये पता चला है कि कोविड किसी भी बॉडी की सिस्टम को अफेक्ट कर सकता है. ये हार्ट को अफेक्ट कर सकता है, स्टमक और इंटेस्टाइन्स को अफेक्ट कर सकता है, ब्रेन को अफेक्ट कर सकता है, किडनीज को अफेक्ट कर सकता है, कई सारी जगहों पर अफेक्ट कर सकता है. तो पहले जब हम देखते थे पिछले साल जब कोविड शुरू हुआ तभी ये था कि अगर सर्दी खांसी बुखार है तो कोविड के लिए टेस्ट कराना चाहिए. लेकिन अभी ऐसा नहीं रहा है बिकॉज हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों को लूज मोशंस की कंप्लेन आती है, बहुत सारे लोग को एक हार्ट अटैक हो जाता है जिसके बाद तो टेस्ट करते हैं तो पता चलता है कोविड है, बहुत सारे लोगों को लकवा हो जाता है, कई सारे लोगों को टेस्ट चला जाता है, स्मेल चली जाती है, बहुत सारे अलग अलग किस्म के सिम्टम्स देखने में आते हैं. तो हाँ, कोविड एक रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है, लंग्स का इन्फेक्शन है. लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर बार लंग्स के ही सिम्टम्स प्रेजेंट हो.
और कोई भी सिस्टम के सिम्टम्स प्रेजेंट हो सकते हैं। तो लैब इन्वेस्टिगेशंस जो जो किए जाते हैं कोविड में, वहां से शुरुआत करते हैं। पहले हम शुरू करेंगे डायग्नोसिस से। अब ये जो है, ये ग्राफ मैंने दिखाया हुआ है, जहां पे ये जो बैकग्राउंड में ब्लू एरिया है वो एरिया रिप्रेजेंट करता है सिम्टम्स को। जो ब्लू लाइन है वो डिटेक्ट करती है वायरस को, ब्लैक लाइन है जो IgM एंटीबॉडीज डिटेक्ट करती है, और पर्पल लाइन है जो IgG एंटीबॉडीज डिटेक्ट करती है। अभी ये ग्राफ मैंने इसलिए बताया है कि जब किसी व्यक्ति को एक्सपोजर होता है वायरस का, तो एक्सपोजर से लेके सिम्टम्स तक बीच में जो फेज होता है उसको इंक्यूबेशन पीरियड कहा जाता है, जो लेफ्ट हैंड साइड में ग्राफ में बॉटम में मार्क किया हुआ है। फ्रॉम द टाइम ऑफ इन्फेक्शन से लेके टाइम ऑफ सिम्टम्स तक, इसे कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। कोविड में इंक्यूबेशन पीरियड होता है 2 से 14 दिन का। और जब सिम्टम्स स्टार्ट होते हैं, सिम्टम्स जनरली परसिस्ट करते हैं फ्रॉम द डे ऑफ ऑनसेट, मतलब अगर सिम्टम्स जिस दिन आया है, जिस दिन फीवर आया या खांसी आई, उसको अगर हम फर्स्ट डे पकड़ के चले, तो जनरली 10 से 12 दिन तक सिम्टम्स रहते हैं। अगर आगे कॉम्प्लिकेशंस होती है तो वो कॉम्प्लिकेशंस की वजह से और प्रोलोंगेशन हो जाता है, लेकिन 10 से 12 दिन का एवरेज सिम्टोमेटिक फेज होता है। अब ब्लू लाइन पे ध्यान दीजिए। जो ब्लू लाइन है वो हमें बताती है कि वायरस कब से डिटेक्ट कर सकते हैं हम टेस्ट करके। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जो ब्लू लाइन है वो सिम्टम्स के पहले से शुरू हो जाती है। इसका मतलब है सिम्टम्स आने के पहले से भी हम टेस्ट डिटेक्ट कर सकते हैं, जब पेशेंट इंक्यूबेशन फेज में होता है तब। एंटीबॉडीज एक बार सिम्टम्स आ जाने के 7 से 8 दिन के बाद शुरू होती है, लेकिन एंटीबॉडीज एट प्रेजेंट रिकमेंडेड नहीं है डायग्नोसिस के लिए, तो एंटीबॉडीज के बारे में हम बाद में बात करेंगे। ओके, तो ये हम देख सकते हैं कि कोविड के लिए टेस्ट कौन कौन से है। तो डायग्नोसिस ऑफ कोविड, यानी जो वायरस की डायग्नोसिस करनी है हमें, तो उसके लिए जो गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट है वो है RT-PCR टेस्ट। अब आई एम श्योर आप सब लोग को इस टेस्ट के बारे में पता ही होगा। तो RT-PCR टेस्ट है, उसके जैसी एक टेस्ट होती है जो जिसे बोलते हैं NAT टेस्ट, NAAT, इसके बारे में हम बात करेंगे। इसके अलावा एक COVID-19 वायरल एंटीजन टेस्ट होती है जो डायग्नोसिस में हम इस्तेमाल करते हैं। जो एंटीबॉडी टेस्ट होती है वो हमारे बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स जानने के लिए की जाती है। मानो अभी बॉडी में कोई भी इन्फेक्शन होता है तो उसके अगेंस्ट बॉडी एक प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स जनरेट करता है, तो वो प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स होता है एंटीबॉडीज के जरिए। तो एंटीबॉडीज इज एन इम्यून रिस्पॉन्स ऑफ अवर बॉडी टू द वायरस। सो RT-PCR टेस्ट ये क्या होता है? RT-PCR टेस्ट का मतलब होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। इसे आपकी जानकारी के लिए बता रहा हूँ आपको। ये एक हाईली स्पेशलाइज किस्म का टेस्ट है जिसमें हम कोरोना के वायरस का RNA डिटेक्ट करते हैं। हमें सबको आपको पता है कि बॉडी में 2 किस्म के न्यूक्लिक एसिड होते हैं, RNA DNA, आप सबने सुना होगा। तो कोरोना वायरस जो है वो एक RNA वायरस है, और जब हम RT-PCR टेस्ट करते हैं तब हम कोरोना वायरस का RNA डिटेक्ट करते हैं। ये टेस्ट जैसे मैंने बताया कि जनरली सिम्टम ऑनसेट ऑफ सिम्टम्स या उसके थोड़े से पहले कोविड डिटेक्ट करता है, और ये RNA कुछ समय तक रहता है हमारे नाक में, हमारे गले में। तो जब तक RNA प्रेजेंट होता है तब तक वो टेस्ट पॉजिटिव आता है। तो इसलिए जनरली हम जब भी RNA PCR करते हैं, कोविड का PCR करते हैं, तभी डायग्नोसिस के बाद कहा जाता है कि एक बार आपकी डायग्नोसिस हो गई, आपका PCR पॉजिटिव आ गया, तो उसके बाद वापस टेस्ट नहीं करना होता है, एक बार का रिजल्ट ही सफिशिएंट है।
और अगर कोई व्यक्ति ठीक हो गया है तो वो सही में ठीक हुआ है कि नहीं, उसके लिए वापस से आरएनए पीसीआर करने की जरूरत नहीं होती है, बिकॉज ये जो कोविड का वायरस है उसके छोटे छोटे पार्टिकल्स गले में अटके हुए रहते हैं, फंसे हुए रहते हैं, जिसकी वजह से टेस्ट 6 से 7 हफ्तों के बाद भी पॉजिटिव आ सकता है। सो जब भी हम डायग्नोसिस करते हैं तभी एक बार हमें आरटीपीसीआर करना है, उसके बाद ठीक हो गए हैं कि नहीं वो जानने के लिए फिर से टेस्ट करने की जरूरत नहीं होती है। ये टेस्ट, एक और चीज इम्पॉर्टेंट है जो ये टेस्ट में है कि ये टेस्ट लाइव वायरस और डेड वायरस के बीच में डिफ्रेंशिएट नहीं करता है। माने अगर कोई हम टेस्ट करा रहे हैं किसी का, सपोज 1 महीने पहले किसी का कराया था और हम वापस 1 महीने बाद किसी का करते हैं तो टेस्ट फिर से पॉजिटिव आता है, तो लेकिन उस वक्त हम ये नहीं पता कर सकते हैं कि वो जो वायरस जिसकी वजह से टेस्ट पॉजिटिव आया है वो जिंदा है या डेड वायरस है, ये पता करने का कोई तरीका नहीं है। तो इसलिए जब भी कोविड डायग्नोसिस हम करते हैं तभी आरटीपीसीआर टेस्ट सिर्फ एक ही बार करना है एट द टाइम ऑफ डायग्नोसिस, उसके बाद आरटीपीसीआर टेस्ट फिर से नहीं करना होता है। दूसरा एक टेस्ट होता है जिसे कहते हैं सीबीनैट टेस्ट, इट इज कॉल्ड कार्टिज बेस्ड न्यूक्लिक एसिड एम्प्लीफिकेशन टेस्ट। ये एक तरीके का पीसीआर टेस्ट ही होता है, लेकिन इसका बेनिफिट ये रहता है कि ये टेस्ट हमें लगभग 2 घंटे में रिजल्ट बता देता है। ये बहुत ही फास्ट टेस्ट होता है और इमरजेंसी सेटिंग्स लाइक आईसीयू है, ऑपरेशन है, उन जगह पर ये यूज करने के लिए आइडियल होता है। जब हम देखते हैं कि पीसीआर टेस्ट को कम से कम 10 से 12 घंटे लगते हैं, सीबीनैट टेस्ट 2 घंटे में रिजल्ट दे जाता है, लेकिन इसका एक लिमिटेशन ये होता है कि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है और सब जगह अवेलेबल नहीं। नाउ एक और चीज हम सब ने देखी है कि जब भी हम आरटीपीसीआर टेस्ट करते हैं कोविड की डायग्नोसिस के लिए तभी रिपोर्ट पर एक वैल्यू आती है जो जिसे कहते हैं सीटी वैल्यू। अब ये सीटी वैल्यू को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया गया है हमारे यहाँ पे, पर एक्चुअल में ये सीटी वैल्यू है क्या वो जानना जरूरी है। सीटी वैल्यू का मतलब होता है साइकिल थ्रेशोल्ड टाइम, ओके ये मैं आपको आगे एक ग्राफ के जरिए समझाता हूँ ये वाला। तो देखिए ये थोड़ा सा टेक्निकल चीज है, आप लोग मुझे बाद में सवाल पूछ सकते हैं अगर किसी को समझ में नहीं आता है। तो जो पीसीआर का प्रोसेस है वो मैं जैसे ब्रीफली आपको बता देता हूँ कि पीसीआर के प्रोसेस में हम जब भी नाक से या मुंह से स्वाब लेते हैं तभी उसके वो स्वाब पे वायरस आ जाता है। वायरस को हम लेबोरेटरी कंडीशंस में उसको तोड़ते हैं, उसको ब्रेक डाउन करते हैं और वायरस का जो आरएनए होता है वो निकालते हैं। फिर वायरस का जो आरएनए होता है वो बहुत ही कम मात्रा में होता है, वो मात्रा हम नॉर्मली डिटेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो वायरस का जो आरएनए है उसको हम मल्टीपल प्रोसेसेस के थ्रू और मल्टीपल टेम्परेचर वेरिएशंस के थ्रू हम एम्प्लीफाई करते हैं, उसको हम मल्टीप्लाई कराते हैं आरएनए को। जैसे 1 का 2 करते हैं, 2 का 4 करते हैं, 4 का 8 करते हैं, 8 का 16 एंड सो ऑन। तो इस तरीके से हम वायरल आरएनए को मल्टीप्लाई करते हैं और जिस साइकिल में, जिस स्टेज पे वो वायरल आरएनए डिटेक्ट होता है उसे कहा जाता है सीटी वैल्यू और द साइकल्ड थ्रेशोल्ड वैल्यू। अभी यहाँ पे देखिए ये जो ग्राफ दिखाई दे रहा है, ये जो ब्लू लाइन है वो है वायरल आरएनए। तो यहाँ पे बिगिनिंग में हमने वायरस का मल्टीप्लिकेशन शुरू किया, 1 साइकिल हुई, 2 साइकिल हुई, इस तरीके से हम मल्टीप्लिकेशन करते गए। फिर एक लेवल ऐसा होता है जहां पे उसका डिटेक्शन शुरू होता है। तो ये जो पॉइंट है कि कितने मल्टीपल साइकिल्स के बाद जो डिटेक्ट हुआ है वायरस, इसे कहते हैं साइकिल थ्रेशोल्ड और द सीटी वैल्यू। तो ये वो पॉइंट है जहां पे वायरस डिटेक्ट हुआ है और ये फिर उसका आगे मल्टीप्लिकेशन यहां तक जाके खत्म हुआ है। सो सीटी वैल्यू वो साइकिल है जहां पे वायरस डिटेक्ट होना शुरू हुआ है। अब ये सीटी वैल्यू किसके ऊपर डिपेंड करती है? सीटी वैल्यू एक रफ इंडिकेशन देता है कि डीएनए आरएनए कितना है, जो सैंपल है उसके अंदर एक डीएनए आरएनए कितना है।
तो ये जो प्रोसेस है पीसीआर का, वो सिर्फ कोविड के लिए नहीं और कई सारी चीज़ों के लिए यूज़ किया जाता है। कोविड के लिए तो अभी अभी शुरू हुआ है पिछले साल से, लेकिन आप पहले जो अलग डिजीजेज है, HIV है, HCV है, हेपेटाइटिस बी है, इन सब के वायरस के जो लोड्स होते हैं वो सब डिटेक्ट करने के लिए भी PCR सेटअप यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली CT वैल्यू से एक एस्टिमेट मिलता है कि वायरस कितना है सैंपल के अंदर। ओके, अभी CT वैल्यू के बारे में आगे बात करते हैं। ICMR ने 5 अगस्त 2020 को बताया है कि CT वैल्यू कोविड के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। CT वैल्यू इज नॉट इम्पोर्टेंट फॉर कोविड। उसके कई सारे कारण ICMR ने बताए कि हम एक CT वैल्यू के आधार पे कोविड का वायरल लोड जब एस्टिमेट करते हैं उसके बहुत सारे ड्रॉबैक्स हैं। तो ये मैं आप लोगों को इसलिए बताता हूँ क्योंकि बहुत सारे मिसकंसेप्शन है लोगों में कि हाई CT वैल्यू होती है तो बहुत सीवियर डिजीज होता है और पेशेंट रिकवर नहीं करेगा, और लो CT वैल्यू है तो बहुत सेफ होता है। तो ये सब मिसकंसेप्शन दूर करने के लिए ये थोड़ा सा CT वैल्यू के ऊपर डिस्कशन करना ज़रूरी है। तो ICMR ने 5 अगस्त 2020 में ये क्लियरली बताया कि CT वैल्यू के आधार पर सीवियरिटी ऑफ डिजीज या पेशेंट कितना इन्फेक्टिव है वो हम जज नहीं कर सकते हैं। CT वैल्यू हर लेबोरेटरी में, एक सैंपल के लिए आपको हर लेबोरेटरी में अलग अलग वैल्यूज मिलेगी। अगर आपका एक पेशेंट है, आप सुबह में एक जब एक लैब में टेस्ट कराते हो, बाद में फिर 5-10 मिनट बाद दूसरे लैब में टेस्ट कराते हो, तो दोनों लैब्स में से रिपोर्ट जो आएगी उसकी CT वैल्यूज कभी आपके मैच नहीं होगी। दूसरा, CT वैल्यू का मेजर डिपेंडेंस होता है कि आपका सैंपल किस तरीके से कलेक्ट किया जाता है उसके ऊपर। अगर दो लोग हैं, दो टेक्नीशियन आए हैं आपके घर पे, एक टेक्नीशियन आपका स्वाब कलेक्ट करेगा और दूसरा टेक्नीशियन आपका स्वाब कलेक्ट करेगा, तो वो कितने सही तरीके से कलेक्ट कर रहे हैं उसके ऊपर भी आपकी CT वैल्यू का बहुत ज़्यादा आधार होता है। ठीक है, तो उसके तो उसमें भी कई बार बहुत सारा वेरिएशन आ सकता है। फिर आपके नाक के सैंपल और मुंह के सैंपल दोनों में CT वैल्यूज अलग होती है, बिकॉज वहाँ पे वायरल बर्डन अलग अलग जगह है, तो दोनों जगह पर वायरल बर्डन अलग अलग होता है। और इसके अलावा जब भी सैंपल कलेक्शन के बाद जब भी ट्रांसपोर्टेशन होता है, अभी आप देखिए गर्मी की सीजन है, अगर आइस पैक नहीं रखा हुआ है, जो सैंपल ट्रांसपोर्ट हो रहा है उसमें आइस पैक नहीं रखा हुआ है, अगर वो हीटअप हो जाता है तो उसमें RNA डिस्ट्रॉय हो जाता है और उसकी वजह से CT वैल्यू में फर्क आ जाता है। तो इन सब कारणों की वजह से ICMR ने ये बताया कि CT वैल्यू के ऊपर हम रिलाई नहीं कर सकते हैं। ठीक है, ओके। तो RT-PCR जो टेस्ट है, तो उसे प्रेजेंटली हमें सिर्फ पॉजिटिव और नेगेटिव के जरिए से देखना है, उसका इंटरप्रिटेशन सिर्फ पॉजिटिव और नेगेटिव में ही होना चाहिए। CT वैल्यूज एट प्रेजेंट इंडिकेटेड नहीं है फॉर इंटरप्रिटेशन ऑफ द टेस्ट रिजल्ट, एंड बिकॉज हम सिर्फ उसका पॉजिटिव और नेगेटिव में उसका इंटरप्रिटेशन करते हैं, इसे कहा जाता है क्वालिटेटिव टेस्ट। तो याद रखिए, RT-PCR फॉर कोविड क्वालिटेटिव टेस्ट है। जो पॉजिटिव नेगेटिव लिखा है या डिटेक्टेड नॉट डिटेक्टेड लिखा है वो ही इम्पॉर्टेंट है, जो CT वैल्यू आती है उसकी कोई वैल्यू फिलहाल नहीं है। ये मैंने आगे बताया जो CT वैल्यूज की मिसकंसेप्शन है। CT वैल्यू हमें ये नहीं बताती है कि पेशेंट बहुत ज़्यादा इन्फेक्टिव है या नहीं इन्फेक्टिव है। CT वैल्यू हमें टेंटेटिव वायरल लोड बता सकती है, लेकिन करंटली वो रिकमेंडेड नहीं है बिकॉज बहुत सारी वेरिएशन होते हैं टेस्ट में। CT वैल्यू हमें ये नहीं बताती है कि इन्फेक्शन कितना सीवियर है। कई बार ऐसा होता है कि पेशेंट एकदम एसिम्प्टोमेटिक होता है और उसकी CT वैल्यू 15 होती है, वेरस कई बार ऐसा होता है कि पेशेंट की CT वैल्यू 33-34 होती है और वो पेशेंट ICU में चला जाता है, कई बार रिकवर भी नहीं कर पाता है। सो जो सीवियरिटी है कोविड की, वो आपकी डिपेंड करती है क्लिनिकल कंडीशन के ऊपर। और अगर क्लिनिकल कंडीशन एक फर्स्ट प्राइमरी चीज़ है, उसके बाद
सेकेंड वीक है तो सीटी स्कैन के ऊपर कई बार आधार रखता है। सीटी वैल्यू का एक और मिसकंसेप्शन है कि सीटी वैल्यू के जरिए पता चलता है कि पेशेंट को ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी या आईसीयू की जरूरत पड़ेगी या वेंटिलेटर की जरूरत पड़ेगी। नहीं, ऐसा कोई कनेक्शन नहीं होता है सीटी वैल्यू का, ये सब मिसकंसेप्शन है। आरटीपीसीआर के बाद एक टेस्ट आता है जिसे कहते हैं कोविड एंटीजन टेस्ट। अब कोविड एंटीजन टेस्ट एक रैपिड टेस्ट होता है जिसमें एक न्यूक्लियोकैप्सिड टाइप के प्रोटीन डिटेक्ट करते हैं, उसमें आरएनए डिटेक्शन नहीं होता है। ये न्यूक्लियोकैप्सिड टाइप ऑफ प्रोटीन है जो कोरोना वायरस पे होता है और इसका रिपोर्टिंग जनरली 30 मिनट्स में हो जाता है एंड 2 से 3 घंटे में रिपोर्ट आ जाती है। अभी कोविड एंटीजन टेस्ट एक बहुत अच्छा टेस्ट है कि अगर कोविड एंटीजन टेस्ट किसी पेशेंट में पॉजिटिव आ गया तो आगे आरटीपीसीआर की जरूरत नहीं होती है। लेकिन अगर कोविड एंटीजन टेस्ट नेगेटिव आता है तो उसके बाद आरटीपीसीआर करना जरूरी हो जाता है। इसका कारण यह है कि कोविड एंटीजन टेस्ट की सेंसिटिविटी जो बोलते हैं, उसके डिटेक्शन कैपेबिलिटी, वो पीसीआर टेस्ट के कंपैरिजन में लगभग आधी है। मतलब अगर हम 100 लोगों को सिम्टम्स है, 100 लोगों का पीसीआर करेंगे तो 100 लोग में से सिर्फ 50 लोगों का ही एंटीजन टेस्ट पॉजिटिव डिटेक्ट कर पाएगा, बाकी 50 लोगों को फिर पीसीआर करना ही पड़ेगा। ठीक है, सो इसकी सेंसिटिविटी बोली या डिटेक्शन पावर बोली, ये वो पीसीआर के कंपैरिजन में आधी है लगभग। कोविड एंटीजन टेस्ट अगर नेगेटिव होता है तो आपको 2-3 घंटे में रिपोर्ट मिल जाती है। मैं प्राइवेट लैब की बात कर रहा हूँ, 2-3 घंटे में रिपोर्ट मिल सकती है। लेकिन अगर पॉजिटिव होता है तो अपने शहर में मुंबई में एक ऐसा ऑर्डर है कि अगर पॉजिटिव टेस्ट है तो वो अगले दिन सुबह ही हम पेशेंट को बता सकते हैं। ये बीएमसी का ऑर्डर है। अगर नेगेटिव है तो हम दे देते हैं रिपोर्ट, लेकिन अगर पॉजिटिव है तो रिपोर्ट पहले बीएमसी को भेजनी पड़ती है और फिर अगले दिन ही रिपोर्ट, पॉजिटिव रिपोर्ट रिलीज किया जाता है। पीसीआर के लिए भी यही रूल है, सेम डे अगर पॉजिटिव आता है तो पीसीआर का रिपोर्ट हम दे नहीं पाते हैं पेशेंट को, वो बीएमसी में जाता है रात के टाइम में और अगले दिन ही सुबह में पेशेंट को रिपोर्ट दिया जाता है। कोविड एंटीजन टेस्ट कैंप्स और मास टेस्टिंग के लिए बहुत अच्छा टेस्ट है, जहाँ पे जब भी आप सोसाइटीज में करते हैं या कंस्ट्रक्शन साइट में करते हैं, इन सब जगहों पर कोविड टेस्टिंग करते हैं तो वहीं का वहीं करके तुरंत रिपोर्ट मिल जाती है आपको। अगर आप बीएमसी में करेंगे तो वो लोग वहीं पे टेस्ट करके आपको तुरंत रिपोर्ट पेपर पे लिख के दे देते हैं। एंटीजन टेस्ट कंपैरेटिवली सस्ता है पीसीआर, अभी तो पीसीआर भी बहुत सस्ता हो गया है, एंटीजन टेस्ट और भी सस्ता है और इसमें ये टेक्निकली इतना चैलेंजिंग नहीं होता है। इसे कोई स्पेशलाइज टेस्ट की स्पेशलाइज सेटअप की कोई ज़रूरत नहीं होती है और ये टेस्ट परफॉर्म करना बहुत ईजी होता है। डिसएडवांटेजेस मैंने आपको बताया है कि 50% रफली पीसीआर के कंपैरिजन में इसकी टेस्टिंग एफिकेसी है। तो ये हो गए टेस्ट हमारे डायग्नोसिस ऑफ कोविड के लिए, जो हम टेस्ट करते हैं कोविड डिटेक्ट करने के लिए। इसके बाद कई सारे टेस्ट होते हैं जो कि किए जाते हैं एज अ फॉलोअप, जो पेशेंट को एक बार अगर किसी पेशेंट को कोविड हो गया है तो उसके बाद उसका फॉलोअप इन्वेस्टिगेशंस करने के लिए और कंडीशन मॉनिटर करने के लिए कई सारे टेस्ट होते हैं, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो ये जो है 5-6 टेस्ट जो फॉलोअप टेस्टिंग में किए जाते हैं। सीबीसी हम सबको पता है कम ब्लड काउंट से होते हैं, सीआरपी है सी रिएक्टिव प्रोटीन, एलडीएच होता है लैक्टेट डीहाइड्रोजनेज, डी डाइमर एक क्लॉटिंग का टेस्ट होता है, फेरिटिन होता है और IL-6 या इंटरल्यूकिन-6 होता है। इसके बारे में आगे अभी बात करेंगे। तो एक चीज इसमें नोट करना बहुत जरूरी है कि ये जो फॉलोअप इन्वेस्टिगेशन है, ये फॉलोअप इन्वेस्टिगेशन आर ऑलवेज यूज्ड विथ द क्लिनिकल पिक्चर, माने कि जो पेशेंट की कंडीशन है, क्लिनिकल कंडीशन है जो बेड साइड पे डॉक्टर देखता है, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। उसके बाद आते हैं ब्लड इन्वेस्टिगेशन। तो जैसे जैसे डिजीज प्रोग्रेस करता है वैसे वैसे ये ब्लड इन्वेस्टिगेशन आगे मॉनिटर किए जाते हैं। और ये ब्लड इन्वेस्टिगेशन एबनॉर्मल होना ये जरूरी नहीं होता है कि वो पेशेंट ठीक से परफॉर्म नहीं कर रहा है। ऐसा हो सकता है कि ब्लड इन्वेस्टिगेशन नॉर्मल हो लेकिन पेशेंट क्लिनिकली बहुत ज्यादा स्टेबल हो,
तो ऐसे केसेस में क्लिनिकल पिक्चर को ही ज्यादा वेटेज दिया जाता है। सॉरी वन मिनट, ठीक है। ओके, तो सीबीसी पैरामीटर यानी अपना कंप्लीट ब्लड काउंट। कोविड के अर्ली स्टेजेस में ये दिखने मिलता है कि वो जो ब्लड काउंट्स होते हैं आपके डब्ल्यूबीसी काउंट और लिम्फोसाइट काउंट होते हैं वो नॉर्मल होते हैं, बट बाद में लिम्फोसाइट्स कम हो जाते हैं। आपके ब्लड रिपोर्ट में मोनोसाइट काउंट हाई हो जाता है कई बार, न्यूट्रोफिल काउंट बढ़ जाता है, लिम्फोसाइट काउंट कम हो जाता है, जिसकी वजह से न्यूट्रोफिल टू लिम्फोसाइट रेशियो मोर देन 3.3 अगर होता है तो हम कहते हैं कि हाँ कोविड के चांसेस है या ये पेशेंट को मॉनिटरिंग की जरूरत है। कई बार लेट स्टेज ऑफ डिजीज में प्लेटलेट काउंट भी कम हो जाता है, जो ये इंडिकेट करता है कि बॉडी के अंदर क्लॉटिंग शुरू हो गई है। तो ये सब काउंट्स मॉनिटर किए जाते हैं जब पेशेंट को कोविड होता है, जस्ट देखने के लिए कि पेशेंट कैसे परफॉर्म कर रहा है इंटरनली। एक और टेस्ट होता है जिसे कहते हैं सीआरपी और द सी रिएक्टिव प्रोटीन। सी रिएक्टिव प्रोटीन बॉडी में तभी बढ़ता है जब बॉडी में किसी भी तरीके का इन्फेक्शन हो जाता है। जब बॉडी में इन्फेक्शन होता है, जरूरी नहीं है कोई कोविड का ही इन्फेक्शन हो, और किसी भी तरीके का इन्फेक्शन हो सकता है, तो जब भी कोई इन्फेक्शन होता है तभी बॉडी एक रेजिस्टेंस डेवलप करता है, और वो रेजिस्टेंस डेवलप करता है उसमें एक पैरामीटर होता है जिसे कहते हैं सीआरपी, जो बॉडी खुद बनाता है। तो सीआरपी जब भी बढ़ता है तभी हम ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि बॉडी में इन्फेक्शन हुआ है किसी चीज की वजह से, और इसके ऊपर ध्यान देना जरूरी है। लेकिन सीआरपी सिर्फ अराउंड 80-85% केसेस में ही बढ़ता है। कुछ केसेस ऐसे होते हैं कोविड के जिसमें सीआरपी नॉर्मल रहता है और एलिवेट नहीं करता है। उसके बाद है LDH और लैक्टेट डिहाइड्रोजनेस, जो हमारे बॉडी के टिश्यूज में होता है और लंग्स में भी होता है। तो जब भी लंग्स के सेल्स को या बॉडी के टिश्यूज को डैमेज होता है तभी ये LDH लेवल बढ़ जाता है, और LDH लेवल अगर बहुत दिनों तक हाई रहता है तो पेशेंट को सीवियर डिजीज और कॉम्प्लिकेशंस के चांसेस हायर होते हैं। डी डाइमर एक टेस्ट है आइडेंटिफाई करता है। ओके, कोविड में क्या होता है, लेट स्टेज ऑफ डिजीज में जब भी इन्फेक्शन और इन्फ्लेमेशन बहुत ज्यादा हो जाता है तभी बॉडी में छोटे छोटे क्लॉट्स बनने शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से प्लेटलेट काउंट डाउन होता है, और ये क्लॉट्स अलग अलग जगहों पर जाके फंस जाते हैं, जैसे हार्ट में या ब्रेन में या किडनी में, इन सब जगहों पर। तो डी डाइमर एक बहुत जरूरी पैरामीटर है मॉनिटर करने के लिए, बिकॉज ये अपने को बताएगा कि इसमें बॉडी के अंदर क्लॉटिंग हो रही है कि नहीं, और उसके रिलेटेड स्पेसिफिक ट्रीटमेंट की जरूरत है कि नहीं। फेरिटिन एक पैरामीटर है जिसे कहते हैं एक्यूट फेज रिएक्टेंट। फेरिटिन जरूरी होता है नॉर्मल कंडीशन में बॉडी के लिए हीमोग्लोबिन बनाने के लिए, लेकिन जब हम कोविड की बात करते हैं तो फेरिटिन मॉनिटर करते हैं, बिकॉज फेरिटिन की वजह से जो बॉडी का रिएक्शन है वो एलिवेट होता है। फेरिटिन हमारे बॉडी के सेल्स में प्रेजेंट होता है, खास करके लंग के सेल्स में, और जब भी लंग्स के सेल को डैमेज होता है तभी फेरिटिन बॉडी में रिलीज होता है, और ये फेरिटिन की वजह से बॉडी में और ज्यादा इंफ्लेमेटरी रिस्पॉन्स, और ज्यादा फीवर, और ज्यादा क्लॉटिंग, ये सब चीजें देखने में आती है। सो इसलिए फेरिटिन लेवल्स मॉनिटर करना जरूरी होता है। फेरिटिन और सीआरपी के जैसा एक और पैरामीटर है जिसे IL-6 कहते हैं और इंटरल्यूकिन 6। इंटरल्यूकिन 6 जब भी एलिवेट होता है बॉडी में तभी वापस वो इन्फ्लेमेशन बढ़ाने का काम करता है जिसे कहते हैं साइटोकाइन एक्टिवेशन, और इससे फिर से वही चीज़ें जो बॉडी में इन्फ्लेमेशन बढ़ता है, क्लॉटिंग बढ़ता है, बुखार आता है, दम घुटने लगता है, इन सब चीज़ों का कनेक्शन होता है। तो इंटरल्यूकिन 6 भी जब भी बढ़ता है तभी पेशेंट की कंडीशन सीरियस होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। नाउ अभी तक हमने देखा
जो टेस्ट फॉर डायग्नोसिस और अभी हमने जो ब्लड टेस्ट डिस्कस किए वो हमने किए कि टेस्ट फॉर फॉलोअप ऑफ अ कोविड पेशेंट। अभी एक और किस्म के टेस्ट होते हैं जहाँ पे हम एंटीबॉडी डिटेक्ट करते हैं, विच इज अगेन एक इम्यून रिस्पॉन्स जो बॉडी का है टुवर्ड्स द कोविड वायरस, वो हम आइडेंटिफाई करते हैं। तो एंटीबॉडीज इज अ प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स जनरेटेड बाई द बॉडी अगेंस्ट द वायरस। अब यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं जो वायरस का स्ट्रक्चर है, कोरोना वायरस का स्ट्रक्चर। ओके, ये जस्ट एक ब्रीफ में आपको बताता हूँ, इसके ऊपर अलग अलग किस्म के प्रोटीन होते हैं। ये जो हुकलेट जैसा दिखाई दे रहा है जिसे कहते हैं स्पाइक प्रोटीन, एस बोलते हैं, ये वो प्रोटीन है जिसके ऊपर वायरस बाइंड करता है, जो हमारे सेल्स से बाइंड करता है और वायरस को सेल में एंट्री देता है। इसके अलावा मेम्ब्रेन प्रोटीन होता है जो वायरस को प्रोटेक्ट करता है, एनवलप प्रोटीन होता है जो भी मेम्ब्रेन के अंदर होता है, और एक न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन होता है जो वायरस के अंदर होता है। तो ये प्रोटीन इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ बिकॉज जो एंटीबॉडी टेस्ट होते हैं वो इन प्रोटीन के अगेंस्ट डायरेक्टेड होते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट और पहली बात यह है कि कोविड एंटीबॉडीज डायग्नोसिस के लिए नहीं होते हैं। करंटली कोई ऐसा रिकमेंडेशन नहीं है कि जैसे हम आरटीपीसीआर करते हैं डायग्नोसिस ऑफ कोविड के लिए, वैसे हम एंटीबॉडीज भी कर सकते हैं, वैसे नहीं कर सकते हैं, ये डायग्नोस्टिक टेस्ट नहीं है। कोविड एंटीबॉडी टेस्ट तब किया जाता है जब या तो हमने वैक्सीन ले ली हो या फिर हमें प्रीवियसली इन्फेक्शन हो चुका हो, और वो इन्फेक्शन होने के बाद या वैक्सीनेशन के बाद हमारा प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स कितना जनरेट हुआ है वो आइडेंटिफाई करने के लिए कोविड एंटीबॉडीज की जाती है। कोविड एंटीबॉडीज दो किस्म के प्रोटीन्स के अगेंस्ट होती है जनरली। एक होता है न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन, जो मैंने आपको आगे ये जो डायग्राम है फिर से दिखाता हूँ आपको, ये जो न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन है ये वाली, तो कोविड एंटीबॉडीज न्यूक्लियोकैप्सिड प्रोटीन्स के अगेंस्ट होती है या फिर स्पाइक प्रोटीन्स के अगेंस्ट होती है। इन दोनों का इंपॉर्टेंस मैं आपको समझाता हूँ। न्यूक्लियोकैप्सिड एंटीबॉडीज जो होती है वो उसे कहते हैं बाइंडिंग एंटीबॉडीज, जो इन्फेक्शन के बाद पॉजिटिव आती है, और स्पाइक प्रोटीन एंटीबॉडीज होती है वो होती है न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज, जो इन्फेक्शन के बाद और वैक्सीनेशन के बाद, वैक्सीनेशन दोनों के बाद पॉजिटिव आती है। अब इनमें से प्रोटेक्टिव एंटीबॉडी कौन सी होती है? प्रोटेक्टिव एंटीबॉडी ज़्यादा करके न्यूट्रलाइजिंग टाइप ऑफ एंटीबॉडी होती है। न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी वो होती है जो आपके वायरस को बाइंड करके वायरस की एंट्री सेल में आने से रोकती है। इसके अलावा जो न्यूक्लियोकैप्सिड स्पाइक प्रोटीन एंटीबॉडीज वो होती है जो आपके वायरस को बाइंड करके वायरस को सेल में एंट्री देने से रोकती है, दे आर द न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज। इसके अलावा जो न्यूक्लियोकैप्सिड एंटीबॉडीज होती है वो वायरस को बाइंड करती है, लेकिन इसका प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स या प्रोटेक्टिव पावर बहुत ज़्यादा नहीं होता है। एंटीबॉडीज जनरली आईजीजी टाइप कहते हैं उस किस्म की होती है। ये टाइप ऑफ एंटीबॉडी होती है जो प्रोटेक्टिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है, और दूसरी एंटीबॉडीज जो होती है टोटल एंटीबॉडीज, जिसमें आईजीजी आईजीएम दोनों टाइप की होती है। कोविड एंटीबॉडी टेस्ट दो किस्म के हो सकते हैं, या तो क्वालिटेटिव हो सकते हैं या फिर क्वांटिटेटिव हो सकते हैं। अभी जनरली जो टेस्ट किया जाता है वैक्सीनेशन के या इन्फेक्शन के बाद वो होता है स्पाइक प्रोटीन एंटीबॉडी ऑफ आईजीजी टाइप, विच इज क्वांटिटेटिव। तो आपके रेफरेंस के लिए मैं आपको फिर से एक ये समझा देता हूँ, आई जस्ट टाइप इट हियर फॉर यू। ओके, सो स्पाइक प्रोटीन एंटीबॉडीज IgG टाइप एंड क्वांटिटेटिव। क्वांटिटेटिव मतलब हमें एक्यूरेट मेजरमेंट जिसकी मिलती है उस टाइप का टेस्ट अभी नॉर्मली किया जाता है।
कोविड एंटीबॉडी टेस्ट क्यों करना जरूरी है? कोविड एंटीबॉडी टेस्ट एक तो हमें बता दें कि हमें प्रोटेक्टिव इम्यूनिटी डेवलप हुई है या नहीं, या तो इन्फेक्शन या तो वैक्सीनेशन के बाद, या फिर अगर आपको ब्लड डोनेट करना हो किसी को, अगर आपने रिकवर कर लिया है या वैक्सीनेशन ले लिया है और आपके कोई रिलेटिव को ब्लड की जरूरत हो, तो प्लाज्मा थेरेपी के लिए अगर आप ब्लड डोनेट करना चाहते हैं तो वहां पर जरूरी होता है कि आपके खून में सफिशियंट या पूर्ति मात्रा हो एंटीबॉडीज की, जिसके आधार पर आप ब्लड देके किसी और की जान बचा सकते हैं। तो इनमें ये जरूरी होता है, जब ये प्लाज्मा देना चाहते हैं तभी स्पाइक प्रोटीन एंटीबॉडीज करना जरूरी होता है, और उसमें उसकी एग्जैक्ट मात्रा कितनी है ये जानना जरूरी होता है। आज हमने तीन, ये मेरी लास्ट स्लाइड है, हमने तीन किस्म के टेस्ट डिस्कस किए हैं आज, या मैंने आपको बताया है। एक तो डायग्नोसिस के लिए टेस्ट मैंने आपको बताया है, मॉनिटरिंग के लिए बताए हैं, और एंटीबॉडी टेस्ट बताए हैं जो प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स होता है और वैक्सीनेशन के और इन्फेक्शन के बाद कराना होता है। आई थिंक दैट इज द एंड ऑफ माई प्रेजेंटेशन। ये सब जो गाइडलाइंस है वो है, एंड थैंक यू। आई थिंक वी कैन नाउ, मैं अपना स्क्रीन शेयरिंग बंद कर रहा हूँ, एंड वी कैन नाउ स्टार्ट विद द क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कशन। थैंक यू सो मच डॉक्टर प्रतीक, बहुत बहुत अच्छे से सिंप्लीफाई करके आपने काफी चीजें सिंप्लीफाई की, तो आई थिंक काफी सारी चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हुई। एक तो टेस्ट क्यों कराना चाहिए, क्या डिटेक्ट करते हैं, एंड आई मीन स्पेशली द एंटीबॉडी टेस्टिंग, जो कि आजकल बहुत सी बार लोग वैक्सीन लेके आते हैं एंड दे थिंक कि हमें करवाना ही चाहिए बिना कोई रीजन के। सो थैंक यू सो मच, काफी अच्छे से आपने सिंप्लीफाई किया है। एंड यस आई एम, मैं पहले चैट से ले लेती हूँ, क्योंकि जो क्वेश्चंस हमें आए थे क्या होती है टेस्ट, आई थिंक काफी सारे तो आपने आंसर कर दिए हैं क्वेश्चंस, तो जो कुछ थोड़े बहुत बाकी है वो मैं लेती हूँ, पहले मैं चैट से ले लेती हूँ। ओके, सो देयर इज अ क्वेरी यहाँ पे, व्हाई आर द पॉजिटिव रिजल्ट्स फॉलोइंग द टेस्ट आर विथहेल्ड और डिलेड टिल द नेक्स्ट डे? This practice might result in future further spread of infection from the positive individuals to others, both within the household and in the community. Yes, I think Mr. Prem Kumar ne ye question pucha hai. Yeah, he's from Bhutan. Yes. He's from Bhutan. Oh, lovely. So good evening to you. See, आपका बहुत ज़्यादा relevant question है कि ऐसा क्यों किया जाता है? Unfortunately, the reason for this is we ourselves. हमारे खुद की वजह से ऐसा हो रहा है, मैं बताता हूँ क्यों। शुरुआत में जब भी कोविड टेस्ट करते थे तभी हम जल्दबाजी में रहते थे कि हो सके उतना जल्दी पेशेंट को हम रिपोर्ट बता दें और हो सके उतना जल्दी पेशेंट एडमिट हो जाए या उसकी ट्रीटमेंट ले लें। लेकिन इसको चलते क्या हुआ कि पेशेंट्स पॉजिटिव रिपोर्ट आने के बाद, आप डर बोलो या क्वारंटाइन नहीं होना चाहते या कोई कारण की वजह से, दे यूज टू लीव द सिटी एंड रन अवे। तो जब नेक्स्ट डे बीएमसी ट्रेसिंग के लिए जाती थी उनके पास, तो पेशेंट वहां पे मिलता ही नहीं था, और उसकी चीज की वजह से जो पॉजिटिव लोग हैं शुरुआत में वो सब यहाँ वहां डिस्पर्स हुए, और उस चीज की वजह से जो अपन ने फर्स्ट वेव देखा था इन द मंथ ऑफ ऑगस्ट सेप्टेम्बर, ओके, दिस काइंड ऑफ पीपल वेर वन ऑफ द रीजन वेर दे इन स्पाइट ऑफ टेस्टिंग पॉजिटिव घर में रहने के बदले वो अपने कोई रिलेटिव के घर में जाके छुप गए, उनको सबको दे दिया, या गांव चले गए वहां पे सबको दे दिया, कोई दूसरे घर में उनके कोई दूसरे डिस्ट्रिक्ट में घर होगा वहां चले गए वहां पे जाके छुप गए सिर्फ क्वारंटाइन अवॉइड करने के लिए। सो इस चीज की वजह से दिस इज वन ऑफ द रीजन दैट सेप्टेम्बर अक्टूबर के अगस्त के महीने में हमें ये फेस करना पड़ा था कि बहुत ज्यादा इन्फेक्शन हो गई थी मुंबई में, और उसकी वजह से बीएमसी को ये रूल लागू करना पड़ा कि रिपोर्ट तुरंत रिलीज नहीं करनी है, पहले बीएमसी को भेजें, फिर बीएमसी विल इमीडिएटली नेक्स्ट डे इन द मॉर्निंग दे विल गेट इन टच विद द पेशेंट एंड देन वी विल गिव देम द
रिपोर्ट. यस थैंक यू सो मच. द अदर क्वेश्चन इज व्हेन सॉरी आई विल इंटरप्ट यू. ओके तो ऐसे केसेस का क्या है कि अगर कोई पेशेंट सस्पेक्टेड है कोविड से एंड उनको लग रहा है कि उनको ठीक नहीं लग रहा है, उनको ब्रेथलेसनेस हो रही है और कोविड का रिपोर्ट उनका नेक्स्ट डे आने वाला है या कभी तक आया नहीं है, तो उनको क्या करना है? तो उनको रिपोर्ट के लिए वेट नहीं करना है. आप कोई भी बीएमसी हॉस्पिटल में जाएंगे या आपके जो लोकल हेल्थ ऑफिसर है आप तुरंत उनका कॉन्टैक्ट कीजिए. वो लोग अरेंजमेंट करेंगे आपके सस्पेक्ट कोविड वार्ड में एडमिशन कराने की. सस्पेक्ट कोविड वार्ड मतलब वो कोविड वार्ड नहीं होता है, मतलब वो उन लोगों के लिए होता है जिनको कोविड सस्पेक्टेड होता है लेकिन अभी तक रिपोर्ट नहीं आई होती है. तो वो लोग की जिम्मेदारी है आपको कोविड सस्पेक्ट वार्ड में एडमिट कराए, आपको ट्रीटमेंट स्टार्ट की जाएगी और फिर जब रिपोर्ट आएगी तो रिपोर्ट के आधार पर आपको कोविड वार्ड में या नॉन कोविड वार्ड में शिफ्ट किया जाएगा. तो रिपोर्ट के लिए नहीं रुकना है, आपको इमीडिएटली आपके हेल्थ ऑफिसर के साथ टच में आना है और उनको बोलना है दैट ऐसा ऐसा सिचुएशन है, आपको सिम्टम्स है, टेस्ट कराया है, रिपोर्ट नहीं है लेकिन आपको ठीक नहीं लग रहा है और आपको एडमिट होना है. तो वो लोग आपको कोविड सस्पेक्ट वार्ड में एडमिट कराएंगे. Right. Okay, so there is a question on when there is a need of blood in COVID. So, I mean, I can't understand this. So, is I mean, okay, can so, some tests? So जो blood test for COVID generally एक primary blood test किया जाता है at the time of diagnosis जो CBC CRP होता है. एक बार COVID positive आ जाता है तो उसके बाद D-dimer ferritin किया जाता है वो देखने के लिए कि आपका baseline level कितना है. जो ये जो मैंने टेस्ट आपको बताया फॉलोअप टेस्ट जिसमें डी डाइमर फेरिटिन इंटरल्यूकिन 6 ये सब टेस्ट जनरली इनकी जरूरत पड़ती है सेकंड वीक में. फर्स्ट वीक में इनकी जरूरत ज्यादा नहीं पड़ती है लेकिन एक बार टाइम ऑफ डायग्नोसिस पे कराना जरूरी होता है ताकि हमें एक बेसलाइन मिले, वो एस्टेब्लिश हो और फिर हम जब आगे जाके कराएंगे तो हमें पता चलेगा कि वो बढ़ रहा है कि कम हो रहा है. तो एक बार आपको डायग्नोसिस के वक्त कराना है और दूसरी बार आपको जब भी आपका डॉक्टर एडवाइस करेंगे एक हफ्ते बाद या 6 दिन बाद तो तभी कराना है आपको. आई थिंक दिस वाज द क्वेश्चन आस्क्ड. सोना की हिदा सुनाती हूं. काइंडली म्यूट योरसेल्फ प्लीज. ओके द अदर इज व्हेन शुड आई चेक एंटीबॉडीज आफ्टर सेकंड जैब्स. माय एंटीबॉडीज आईजीजी वाज 65 आफ्टर द फर्स्ट जैब्स. व्हाट इज द रिकमेंडेड लेवल ऑफ आईजी G after second jabs. Okay, so see after the first jab you have done the IgG test, right? Now when you are saying 65, you should compare it with the normal range of which is given on the report. Now in our laboratory we have a range of 15. If anything more than 15 is positive, and we say that there is an immune response which has been developed for IgG antibodies. So when you say 65, first compare it with the normal range of the lab where you have done the test. That is number one. Second thing is after the first dose, if you have already developed the antibodies, okay, there is no need to do the test again after the second dose. अगर आपको पता है आपको antibodies develop हो चुकी है, तो आपको फिर से आगे test कराने की जरूरत नहीं होती है. टेस्ट आइडियली कभी कराना चाहिए वैक्सीनेशन के बाद, सेकेंड डोज के बाद 15 दिन पे. सो आपने फर्स्ट डोज लिया, फिर आपने डिपेंडिंग ऑन द वैक्सीन, या तो आपकी अगर कोवैक्सीन होगी तो 4 हफ्ते बाद आप रीवैक्सीनेट करेंगे सेकेंड डोज, कोविशील्ड होगी तो 6 to 8 weeks के बाद आपका रीवैक्सीनेशन होगा. तो जब भी आप सेकेंड डोज लेते हैं उसके 15 दिन के बाद आपको टेस्ट कराना होता है टू चेक आपको एंटीबॉडी डेवलप हो रही है या नहीं हो रही है. ज्यादातर लोगों में एंटीबॉडीज डेवलप हो जाती है लेकिन कुछ लोगों में ऐसा भी होता है कि एंटीबॉडीज डेवलप नहीं होती है वैक्सीनेशन के बावजूद. सो वैक्सीनेशन रिलेटेड कोविड टेस्ट आईजीजी स्पाइक प्रोटीन आईजीजी एंटीबॉडी टेस्ट आल्सो हैज टू बी डन वंस 15 डेज आफ्टर द सेकंड डोज. देयर इज अ क्वेरी रिगार्डिंग आरटीपीसीआर ट्रैवल पर्पस के लिए. व्हेन लेटेस्ट शुड दे बी डन एज रिपोर्ट्स शुड बी 3 days ओल्ड फॉर फ्लाइट्स. एक मिनट. तो और ट्रैवल पर्पसेस स्पेशली फ्लाइट्स एंड इंटरनेशनल और डोमेस्टिक ट्रैवल यू हैव टू गो बाय द गाइडलाइंस ऑफ द प्लेस वेयर यू आर गोइंग. जैसे पहले कुछ कंट्रीज में 96 आवर्स की गाइडलाइन थी
अपने यहाँ पे 72 आवर्स की गाइडलाइन है, यूरोपियन कंट्रीज में 48 आवर्स की गाइडलाइन है। तो डिपेंडिंग कि आप कहाँ ट्रैवल कर रहे हो, उस टाइम फ्रेम के हिसाब से आपको टेस्ट कराना है। और टेस्ट कराने का टाइम कब से शुरू होता है या कब से गिनने में आता है, जो 72 आवर्स हो या 48 आवर्स हो, वो तब से स्टार्ट होते हैं जब आपका सैंपल कलेक्ट किया जाता है। तब से गिनती नहीं होती जब आपका रिपोर्ट है। रिपोर्ट आपका कभी भी आ सकता है, लेकिन ट्रैवलिंग के लिए अगर आपको करना है, फॉर एग्जाम्पल 72 आवर्स करना है, 72 आवर्स का गाइडलाइन है कोई कंट्री में, तो आपको फ्लाइट पकड़ने के 72 आवर्स पहले सैंपल देना है। वो टाइम फ्रेम में आपको सैंपल देना है। ये नहीं कि आपने 4 दिन पहले सैंपल दे दिया और फिर रिपोर्ट 2 दिन बाद आई तो आप ये बोलोगे कि नहीं मेरी रिपोर्ट 2 दिन बाद आई है तो वो 72 आवर्स टाइम फ्रेम में है। इट इज ऑलवेज फ्रॉम द टाइम ऑफ सैंपल कलेक्शन, नॉट फ्रॉम द रिपोर्ट, राइट? If somebody is infected and isolated for say 14 days, now having no symptoms, so do they need to do the RT-PCR again? No. As I mentioned, RT-PCR has to be done only once at the time of diagnosis. There is absolutely no need of testing after 14 days of quarantine. Your test may still be positive and the test can remain positive for up to 7 or 8 weeks. ये जो 7-8 हफ्ते तक है वो इंटरनेशनली डॉक्यूमेंटेड है। बोरीवली में इटसेल्फ हमारे प्रैक्टिस में हमने देखा है कि 2-3 महीने बाद भी कुछ लोगों के टेस्ट पॉजिटिव आ जाती है। ओके, सो 14 डेज एक बार हो गए उसके बाद आपको टेस्ट कराने की जरूरत नहीं है। WHO भी यही बोलता है, ICMR भी यही बोलता है और BMC भी यही बोलता है कि आपको फॉलो अप टेस्ट कराना नहीं है। Okay, so we have another question from Mr. Prem Kumar from Bhutan. What is the current standard of practice in India? A person who tested COVID positive through rapid antigen test is considered confirmed positive, or are they being confirmed through RT-PCR test again? So a rapid antigen test is a confirmed positive. We don't need to do an RT-PCR after an antigen test is positive. Antigen positive test is confirmed. Okay. Would you like to take a query on CT scan? Sorry, not my field. Okay. Yes. So you're getting a lot of appreciation, Dr. Pratik. Thank Very you. There well is explained. One more, question I can yes, see from I'm taking. Parthiv. Yeah. It's compulsory to do a test after second dose of vaccination. If we don't do the test, is it okay? Yes, ये बहुत important है। It is absolutely not necessary to do the test. It is absolutely not necessary to do the test. But it is at the same time when I say that, it is important to find out if you have developed the antibodies or not. And that only a test will tell you. So it is your call. It is not mandatory, but it is good to do. And Shilpa madam, I think I just read that question regarding to CT scan. I think I can take this question. Many are scared of CT scan. It can lead to cancer. Leading to cancer, yes. Okay, so I'll tell you what. See, no doubt CT scan से radiation आती है, X-ray से भी radiation आती है. Okay, but वो radiation की मात्रा इतनी होती है कि आप एक बार करेंगे या दो बार करेंगे उससे आपको कुछ हो जाएगा. That is a misconception. Okay, वो मैं आपको बोलूँ, अगर आप धूप में घूमने जाओगे तो धूप की रेडिएशन आपको यूवी रेज की रेडिएशन इससे बहुत ज्यादा लगेगी. ओके, तो ये है एक लोगों के मन में डर बैठा हुआ है कि सीटी स्कैन से कैंसर होता है, लेकिन जो रेडिएशन की मात्रा होती है वो बहुत कम होती है और वो बहुत सेफ मात्रा होती है जो बॉडी इजिली टॉलरेट कर सकता है. तो उससे कुछ नहीं होता है, वो हार्मलेस होता है. और एक क्वेश्चन है कि आफ्टर 14 डेज इन्फेक्शन, मतलब इफ द पर्सन इज क्वारंटाइन के बाद से आफ्टर 14 डेज, जैसे आपने शायद ग्राफ एक्सप्लेन किया था उसके हिसाब से क्वेश्चन आया है कि कैन द पर्सन स्टिल इन्फेक्ट अदर्स. सी, कैन अ पर्सन इन्फेक्ट अदर्स? ओके, विल डिपेंड ऑन इफ देयर इज अ लाइव वायरस प्रेजेंट इन द पर्सन और नॉट. एंड जनरली द वायरल कंटेंट गोज डाउन बाय 10 टू 12 डेज. ओके, that is the reason we have a 14 days cutoff when the patient is asked to stay in quarantine for 14 days. But if a patient is hospitalized, to hospital ke 14 days discharge ke baad patient ko kaha jata hai ki aap ek hafta aur ghar mein rahiye for safety of others.
ओके सो जनरली 14 डेज कट ऑफ जो इसलिए रखा गया है बिकॉज अगर होम क्वारंटाइन में है 14 डेज हो चुके हैं तो पेशेंट इज अलाउड टू मूव आउटसाइड दैट इज बिकॉज 14 डेज तक वायरस प्रैक्टिकली नलीफाई हो जाता हो जाता है सिस्टम में ओनली इन सीवियर केसेस जो हॉस्पिटलाइज हुए हैं उनके और सेफ्टी प्रिकॉशन के लिए एक और हफ्ता क्वारंटाइन पीरियड एक्सटेंड किया जाता है टू 21 डेज Which is the most virulent period? How many days prior to and post appearance of the symptoms? Okay, so ये time frame जो है वो बहुत ज़्यादा well defined नहीं है. जैसे मैंने बताया virus infection के 2 से 14 दिन के बाद manifest करता है symptoms में. Right? So जो incubation phase होता है, for example अगर आज मुझे infection हुआ है, मुझे symptoms डे आफ्टर टुमारो भी आ सकते हैं या मुझे 12-14 दिन के बाद भी सिम्टम्स आ सकते हैं. तब इस फेज में मैं कितना इन्फेक्टिव हूँ, मैं कितने लोगों को इन्फेक्ट करूंगा, ये मेरे लिए जानना पॉसिबल नहीं है. लेकिन हाँ, क्या वायरस की मात्रा अगर मेरे में सफिशियंट है और अगर मैं टेस्ट कराऊंगा वो टेस्ट डेफिनेटली पॉजिटिव आ जाएगा. Okay. बट मैं कितनों को इन्फेक्ट करूंगा, मैं इन्फेक्टिव हूँ या नहीं, अगर मुझे ही पता नहीं है कि मुझे इन्फेक्शन हुआ या नहीं है, तो आई कैन नॉट गो आउट एंड चेक कि मेरी वजह से किसी को इन्फेक्शन हुआ या नहीं. ये थोड़ा सा एक ग्रे जोन है जहां पे कोई जवाब देना मुश्किल हो जाता है. ट्रू, सही बात है. ओके, अभी एक एक क्वेश्चन आया है, बहुत रिलेवेंट है, कि सेकेंड डोज ऑफ वैक्सीनेशन के बाद अगर एंटीबॉडीज नहीं बनती है तो फिर क्या? तो सेकेंड, कुछ लोग होते हैं जिनका सेकेंड डोज ऑफ वैक्सीनेशन के बाद एंटीबॉडीज डेवलप नहीं होती है. कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको वैक्सीन देने के बाद एंटीबॉडीज आई थी और वो बाद में डाउन भी हो गई है. ऐसे भी कुछ केसेस हुए हैं. लेकिन इसके बाद अभी आगे बाल्टी में पानी ले और ये साफ कर लेता था. एक्सक्यूज मी, वो लोग आएंगे, मैं चाबी तेरे को देती हूं ऊपर. जब ये आएंगे तो खोलना है इसके लिए तेरे को. अभी नारायण आ जाएगा तो तेरे को छोड़ दूंगी. आंटी वी कैन हियर, आपके घर के सारे सीक्रेट सुनाई दे रहे हैं. ओके ओके, सो एज आई वाज सेइंग कि वैक्सीनेशन फेलियर्स जो होते हैं जिनके 2 डोज के बाद भी वैक्सीन नहीं आई है, उनके लिए अभी तक ऐसी कोई गाइडलाइंस आई नहीं है कि हमें आगे क्या करना है. ओके, बट इवेंचुअली आई एम श्योर कुछ दिनों में वो भी गाइडलाइंस आ जाएगी कि जैसे जैसे केसेस बढ़ते जाएंगे जिनमें एंटीबॉडीज डेवलप नहीं हो रही है तो उनको आगे क्या करना है, इसके बारे में और इंफॉर्मेशन आगे आएगी. सी, दिस इज स्टिल अ लर्निंग पीरियड फॉर ऑल ऑफ अस. जैसे नई नई चीज़ें सामने आ रही है वैसे डॉक्टर भी सीख रहे हैं, साइंटिस्ट भी सीख रहे हैं, तो और उसके ऊपर काम हो रहा है. तो ग्रेजुअली वी विल कम टू नो कि आगे क्या करना. As of now, उसके लिए कोई guideline नहीं. Okay, a person who was COVID positive in October 2020 took the first Covishield 10 days back, got reinfected, and also second time infection more severe, leading to mortality. Okay, so one thing is that when somebody has already had an infection. Okay, that person is assumed to have some type of protection against the virus because of the previous infection. But as I just mentioned, there are cases where the antibody levels have gone down also. Okay, so those patients are susceptible to infection. Unko reinfection ho sakta hai. Humne bahut sare cases aise dekhe hain jo vaccination ke baad infect hue hain. Aise bhi bahut sare cases hain. Okay, so vaccination आपको डेफिनेटली प्रोटेक्शन दे रहा है. ओके, लेकिन आपको दैट प्रोटेक्शन इज नॉट 100%. उसका मतलब ये नहीं है कि हम प्रिकॉशन ना लें और यू नो निग्लेक्ट करें. वी हैव टू टेक एवरी प्रिकॉशन. ओके, बिकॉज री इन्फेक्शन इज ऑलवेज पॉसिबल. डॉक्टर प्रतीक, दिस इज अभिषेक. थैंक्स फॉर आंसरिंग माई क्वेरी. You know, this is for my brother-in-law, who is in Bombay, and being a Marwadi family, he is very careless, frankly speaking. So, he is precaution nahi le rahe abhi. He is a banker, so he is going out to bank also, he doesn't wear mask. Because he is of the opinion that first time infection, I have first Covishield bhi le liye,
I am protected. So I mean, we can't change his behavior. That's his personal choice. My only worry was, as my sister is married there in the family, only thing is I wanted to check it. Second time infection, worst case if he gets infected, can it be more severe? Because aapko ek baar pehle ho gaya hai, so aapki severity kya thodi zyada ho sakti hai as compared to the normal time? That was my question to you, Dr. Pati. Right. So Abhishek, I will tell you one thing. See, right now what we are facing is the second wave of infection. Right? First wave jab bhi hua tha, okay, it was being caused by a COVID virus, but of a different type. I would call it a different mutant. What right now is happening is a different mutant. Okay. Now, last time what we saw that the mortality, okay, was much higher than what it is right now. First wave mein, mortality was much higher than what it has been in the second wave. Partly because of vaccination, the mortality is lesser this time. I am talking about percentage mortality. Now, let us not go by the numbers, not the absolute numbers. I am talking about percentage mortality. Right? So, first time jo wave aaya tha, usme numbers zyada the aur proportionately mortality zyada thi. Second wave mein numbers usse bhi bahut zyada the, lekin proportionate mortality was less. So, the second wave has been lesser of a problem compared to the first wave. The mortality has been lesser. Why? We were facing crisis with oxygen, with hospital beds, with remdesivir and all these things. It was because that in spite of all preparation, the numbers were so high and we were overwhelmed. We were not in a position, nor we were expecting the second wave to be so high, because of which our healthcare system collapsed just for a few period of days, you can say that. Okay. So because of that, the problem we ambulance nahi mil raha, hospital nahi mil raha, that was purely because of the numbers, increased numbers. But percentage mortality has been much lower this time compared to the last time. So coming to your question, is second time infection more severe leading to mortality? I don't believe so. Okay, but then it is not only the severity of infection that matters. It also, there are a lot of things which matter. That is the comorbidity, hygiene habits of the individual, immune status of the individual. Okay, diabetes, blood pressure, heart disease, all these things hai ya nahi hai, immunity strong hai ki nahi hai, in sab cheezon ka bhi kaafi overall outcome ke upar relevance hota hai. So according to me, the second wave is not very in terms of mortality is not that high. But my mother-in-law already has diabetes, BP. He's 50 years old, being a classic Marwari family, so I mean doesn't take care of obese and everything. Yeah. Right. Obesity, yeah, again. So these are all comorbidities. You know, it should not be taking the chance. See, even if the whole world is having a minor infection, but people with comorbidities are likely to develop a serious disease. So I think all precaution possible should be taken for him at least. Thank you so much. Thanks so much, Dr. Patel. Okay, so there's a question ki should we get tested if they have come, I mean if they are asymptomatic and have come in contact with COVID positive patient? Right. So in this particular case, what my suggestion would be is the guideline says, okay, the guideline says that asymptomatic immediate contact should be tested between 5 and 10 days of contact. Okay. For example, if somebody comes in contact with me, I am diagnosed positive, then the contact person should be tested between 5 and 10 days. Okay. And the testing should be delayed as much as possible. Okay, that is one thing. If the patient is asymptomatic, or if the patient develops symptoms within the next 2 days, then the patient has to get tested immediately. There is no second thought about that. Yeah. Okay, but if you are asymptomatic, you might as well hold on with the testing till you develop a symptom. Because again, see, for example, if you have come in contact with me and you are getting tested asymptomatic and getting tested on the 8th or 9th day, and by chance it turns out to be positive, okay, you are still asymptomatic, you're going to be home quarantined for further 14 days. So that we have to keep in mind. Okay. So higher antibodies, IgE considered more protective? I mean, there's a question. Yeah, higher antibodies, IgE considered more protected against COVID-19? There is no such data. We can go by the count that whatever is given on the report, but there is no data. See, anything more than the positive range is
supposed to confer an immune response or provide an immunity. बट थियोरेटिकली हम बोलेंगे तो हाँ बोल सकते हैं कि भाई जितनी ज्यादा है उतनी बेहतर है, बट अभी तक ऐसा कोई साइंटिफिक डेटा अवेलेबल नहीं है जिसमें हम एक पर्टिकुलर लेवल को हाई बोलेंगे और एक पर्टिकुलर लेवल को कम बोलेंगे और उसके आधार पे हम बोल सकते हैं कि ज्यादा एंटीबॉडीज आर बेटर एंड लेसर एंटीबॉडीज आर नॉट गुड एंड ऑल, वो साइंटिफिक डेटा अवेलेबल नहीं है. लेकिन एक चीज जहाँ पे रिलेवेंट है जो एंटीबॉडी लेवल्स है आईजीजी स्पाइक प्रोटीन के, आपके रिपोर्ट के ऊपर हमेशा एक कट ऑफ पॉजिटिव नेगेटिव का दिया हुआ होता है और एक और लेवल दिया होता है जहाँ पे आपको रिपोर्ट पे पता चलता है कि आप किसी और को प्लाज्मा डोनेट कर सकते हो या नहीं. जनरली वो रिपोर्ट के ऊपर कट ऑफ फॉर कॉन्वलेसेंट प्लाज्मा थेरेपी ऐसा दिया हुआ होता है. तो जब भी आप प्लाज्मा डोनेशन के बारे में सोच रहे होते हैं तो यू शुड एंश्योर कि आपका लेवल वो रिलेवेंट कट ऑफ के ऊपर है, उसके बाद ही आपको आपका ब्लड देना चाहिए. माय गेस रिगार्डिंग थर्ड वेव डॉक्टर गणात्रा, सर आई हैड नॉट इवन गेस द सेकंड वेव, बहुत मुश्किल है बोलना. यस दैट्स डिफिकल्ट किसी के लिए भी. आई थिंक वी ऑल जस्ट कीप फॉलोइंग द प्रिकॉशंस एंड वी कैन प्रिवेंट इट. Okay, so I think there's a question on mildly diabetic and cholesterol and can take a vaccine. I don't think there is any problem with them taking a vaccine, no. Good evening, ma'am. Can I take a question, please? Yeah, please go ahead. Good evening, Dr. Priti. You very well explained all the concepts. So there's a question that for the follow-up test that you have mentioned. Now, since you told that after 14 days, there's no need to do any kind of test. Yes. So when will this follow-up test have to be done? So the follow-up test was not after COVID. It was after diagnosis of COVID. Okay, after diagnosis of COVID, so then this has to be compulsorily done? No, so it does not have to be compulsorily done. It will be decided by your doctor. You don't have to take a call on that. It will be different for every patient of who requires a test and who does not require a test. Most of the patients who are at home quarantine, who are asymptomatic, or they are not having severe fever, their saturation is well maintained. For those cases, most of the time, the follow-up investigations are not required. Okay, so in case, suppose if I have done a primary test and I've done my 14 days of quarantine, in that case, after right. that, I don't have to go for any kind of test, no antibodies, nothing. You don't have to go in for any kind of test unless it has been suggested by a doctor. Okay. No unnecessary test should be done. Thank you so much, sir. Thank you. So, Mr. Parthiv Jain, even your question is answered, and I think earlier this thing. But when will come and it will be most. We don't know, Parthiv. We cannot. We have not predicted the second wave also. Very difficult to answer this. Yes. So, Dr. Pratik, I want you to share some information because I am seeing a lot of my clients delaying their usual blood tests. Many people are scared ki lab jaane se dar lagta hai, ghar pe bulane se dar lagta hai. So right. just share the few protocols which you all are following and how safe it is ki routine test, specially say for a diabetic ya any, diabetic si lungi because, unko hi bahut problems ho rahi hai. I've seen increase in the levels jinne nahi hai, unhe bhi aa raha hai. So just throw some light. Actually, I'll talk about myself. I don't know about what other people in the industry are following. What we are doing is that we are doing COVID sampling only in our one of our centers. We have total of 7 or 8 centers. In one of our centers, we are doing COVID collections and we are calling our COVID patients there only. And there we are telling our regular patients not to come. We are telling them to go to some other center or call somebody at home. Of course, abhi situation aisi hai ke sab jagah home visit bhi de pana possible nahi hai. We as healthcare providers, I'm sure you'll agree with me that we are very much strained and we are, in spite of, trying our level best, we are not able to cope up with the amount of work we are facing. So, but for routine patients, what I would suggest is that to avoid going to places where there is too much of crowding or avoid going to places at least where there is a COVID sampling being done. Yahan pe sample collection ho raha hai. Aap aur koi periphery center mein ja sakte hai, koi collection center mein ja sakte hai, ya home visit
रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तो जहाँ पे कोविड टेस्ट हो रही है इन द करंट सिनेरियो एटलीस्ट वहाँ पे जाना अवॉइड करें तो बेटर होगा। फॉर फ्रॉम माई एंड वी आर डूइंग कोविड टेस्टिंग ओनली एट अवर रोकड़ियालीन सेंटर, तो प्लीज वहाँ पे मत आइए जो नॉन कोविड पेशेंट्स है। ओके, कोविड टेस्टिंग सिर्फ हम वहीं पे करते हैं, तो बाकी जो सेंटर्स है वहाँ पे वी कैन डू द अदर टेस्ट। ओके, थैंक यू। सो दिस वाज नथिंग टू गेट स्केयर्ड। ओके, इफ यू आर मेंटेनिंग प्रॉपर डिस्टेंसिंग, इफ यू आर वेयरिंग योर मास्क वेरी डिलीजेंटली, ओके आई टेल यू द मास्क इज द सिंगल मोस्ट प्रोटेक्टिव थिंग विच इज होल्डिंग यू नो अस who have not been infected so far from COVID. Mask is going to protect you in more than 95% of the cases. Okay, wear your mask properly, don't remove it at any cost. Okay, and even if you, for my interaction, because we are doing COVID tests, I have come across several patients who are COVID positive, several doctors or several of my colleagues who have come and given the test. I have spoken to them face to face, just wearing a mask. And so far, touch wood, I have not been infected. ओके, सो आई जस्ट वुड लाइक टू से दैट आप मास्क जहाँ जाए वहाँ मास्क पहन के जाए। ऐसा हो सकता है कि आप कोई यू नो मार्केट में जाए सब्जी लेने के लिए, या कोई स्टोर में जाए किराना लेने के लिए, किराना स्टोर में जाए राशन लेने के लिए, तो हाउ डू यू नो कि आपके बगल में जो बंदा खड़ा है वो एसिम्प्टोमेटिक कैरियर नहीं है, उसको भी तो हो सकता है। सो वेन यू गो टू दीज प्लेसेज द ओनली थिंग दैट प्रोटेक्ट्स इज मास्क, राइट? तो सेम चीज आप फॉलो करें, जब भी आप ब्लड टेस्ट के लिए भी आते हैं आप मास्क पहन के रखिए। ऐसा ना हो कि कोविड के डर से हम आए और वहां पे अपना डायबिटीज ब्लड प्रेशर हर चीज फायर हो जाए, वो सब चीजों की वजह से डैमेज हो जाए, कोविड से हम बच जाए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। वी हैव टू टेक केयर ऑफ बोथ, वी हैव टू प्रोटेक्ट आवरसेल्फ्स फ्रॉम कोविड एंड एज वेल एज यू नो टेक केयर ऑफ अवर हेल्थ एग्जिस्टिंग हेल्थ कंडीशन विच आर देयर। सो जस्ट वेयर अ मास्क। यस, एंड ऑल्सो कुछ थोड़ा लाइट अभी टेस्टिंग के इसमें, मीन्स आर वी इन अ बेटर कंट्रोल, मतलब कंसीडरिंग केसेस, आई मीन आर यू ऑल टेस्टिंग? सो आई टेल यू, सिंस द टाइम लॉकडाउन हैज बीन इंप्लीमेंटेड, ओके, द नंबर ऑफ केसेस हैज गॉन डाउन बाय 75%। ओके, जस्ट इन गोरीवली द टाइम वन मंथ बैक वेयर वी वर रिपोर्टिंग अराउंड 400-450 पॉजिटिव एवरी सिंगल डे, okay, now that number has come down to less than 100. So the lockdown has really really helped, and it just proves that you know social distancing and people coming less out of home, and those who are coming out of home, they have to keep on wearing a mask. These are the only protective things which are going to work against COVID. Nothing else is going to work, so we need to keep on following the guidelines which are there. So we have a question on double, should we wear double mask? I don't think it is really required to wear a double mask. Okay, you can just wear your mask on your nose, not on your chin. Nose also, there's a clip over here which fixes the mask tightly on your nose, you know, so that it should be packed. There should be no air going inside. I don't think you need to wear a double mask. You can do it if it does not cause you any problem, but you know, generally double mask, it causes breathing difficulty also. So then we have a tendency to keep on removing them. So it is always advisable to wear what you are comfortable with. Okay, I bring to me a single mask with you. And Ila ji, aapne jo question pucha hai airborne ka, aapko request karungi ki hamare previous session Dr. Devangsha ke and Dr. Valotia ke dekhiye, dono ne टाइप मीन किस तरीके से वायरस ट्रांसमिट होता है काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया है। सो रिकॉर्डिंग्स की लिंक मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी एंड आई थिंक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। सो आई थिंक वी हैव वील टेक वन लास्ट दिस थिंग। सर के पास टाइम नहीं है, आई नो ही इज टेकन आउट टाइम। सो मिस्टर विनीत ने हैंड रेज किया है, सर प्लीज आप अनम्यूट करके पूछ सकते हैं। हेलो डॉक्टर प्रतीक सर। यस सर। मेरा भाई का लड़का है, लोटस हॉस्पिटल में एडमिट है जी। और करीब 7-8 डेज हो गए हैं। परसों उन्होंने बताया कि ऑक्सीजन लेवल इज ओके, नॉर्मल हो गया है। फिर जो है यस्टरडे उन्होंने बताया कि हार्ट बीट जो है 150 हो गई है, तो आज हम छुट्टी नहीं देंगे। और आज उन्होंने बताया है कि उसको बुखार है 100 के आसपास, तो आज भी हम छुट्टी नहीं दे सकते। तो ये क्या कंफ्यूजन है सर, क्लियर करिए
कि हम सेफ तो है ना, ट्रीटमेंट बराबर मिल रहा है ना हमको? नहीं, अभी देखिए एक दो तीन चीजें चल, बिकॉज आपने ये पॉइंट रेज किया है तो मैं थोड़े से क्लैरिफिकेशन आपको। सर सर प्लाज्मा, उनको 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 दो बोतल प्लाज्मा भी चढ़ाया है जी, प्लाज्मा भी चढ़ाया है जी। तो इसी में दो तीन चीजें आपको थोड़ा सा टाइम लेके आपको बताऊंगा कि आप सब लोग ने सुना है साइटोकाइन स्टॉर्म करके एक चीज होती है, बराबर है? साइटोकाइन स्टॉर्म क्या होता है कि साइटोकाइन स्टॉर्म जनरली आता है 7वें-8वें दिन के बाद। तो उसमें क्या होता है कि शुरुआत में पेशेंट की कंडीशन काफी स्टेबल रहती है, ओके, लेकिन उसके बाद जब साइटोकाइन स्टॉर्म सेट इन होता है 8वें दिन 9वें दिन, कभी फिर अचानक से पेशेंट की कंडीशन खराब होनी शुरू हो जाती है, पेशेंट थोड़ा सा सीरियस होने लगता है। तो उसकी वजह से ब्रेथलेसनेस होने लगती है, ऑक्सीजन सैचुरेशन कम हो जाता है, बुखार आने लगता है। तो ये सब चीजें होती है और ये बहुत ज्यादा कॉमन चीज है कि सेकेंड वीक में 8वें-9वें दिन पे ये सब चीजें हो। मैंने खुद अपने फैमिली में आई हैव लॉस्ट 3 relatives ऑफ माई ओन टू साइटोकाइन स्टॉर्म, ओके, इन माई फैमिली ओनली। तो ये है डिजीज की वजह से कि पेशेंट 7वें-8वें दिन तक स्टेबल होता होता है, फिर ऐसा लगता है कि 1-2 दिन में डिस्चार्ज मिल जाएगा और फिर वो 1-2 दिन में सडनली पेशेंट थोड़ा सा सीरियस हो जाता है। तो ये एक चीज होती है जो कोविड में दिखाई देती है, बहुत कॉमन है एंड इसका हम कुछ कर नहीं सकते ज्यादा, वी हैव टू सेल थ्रू इट। उसकी ट्रीटमेंट अलग होती है थोड़ी सी, तो वो ट्रीटमेंट दे रहे होंगे वो लोग आई एम श्योर, एंड आई मीन वी जस्ट हैव टू वेट एंड वॉच। इसमें अभी जो कर सकते हैं या दूसरा एक चीज मुझे बताना था जी, ऐसे हम जो मेरा एक है सर, आपकी एडवाइस चाहिए कि ये जो ट्रीटमेंट है डॉक्टर साहब दे रहे हैं, बढ़िया ही दे रहे हैं, लेकिन स्टेबल नहीं हो रही है तो मतलब वॉच एंड वेट ही करना चाहिए ना, वैसे सेफर है ना हम लोग? सर ये मैं नहीं बता, एज आई सेड केसी, अच्छा, हर डॉक्टर अपनी ट्रीटमेंट दे रहा होता है जो करंट गाइडलाइन के प्रोटोकॉल के हिसाब से ट्रीटमेंट दे रहा होता है, पेशेंट उस ट्रीटमेंट को कैसे रिस्पॉन्ड करेगा वो हम नहीं बोल सकते हैं सर। इट इज नॉट पॉसिबल टू प्रेडिक्ट, राइट? अगर इफ वी कुड हैव बीन एबल टू प्रेडिक्ट दैट देन द सीन वुड हैव बीन मच डिफरेंट टुडे, राइट? सो दैट इज नॉट पॉसिबल इफ द पेशेंट रिस्पॉन्स, डॉक्टर विल गिव यू अ ट्रीटमेंट, इफ द पेशेंट रिस्पॉन्स टू ट्रीटमेंट और नॉट, दैट इज नॉट इन आवर हैंड्स। हो सके उतना किया जाता है, बाद में वी हैव टू वेट एंड वॉच, राइट? एक और चीज है, थोड़ा सा एक और मिसकंसेप्शन है, बिकॉज आपने ये सवाल रेज किया तो मुझे ध्यान में आया कि कई बार लोगों को, और मैंने व्हाट्सएप ग्रुप से भी देखा है कि अगर आप लैब में जाओ तो आपकी रिपोर्ट पॉजिटिव ही दे देते हैं, आप हॉस्पिटल में जाओ तो आपका स्टे एक्सटेंड कर देते हैं, मुझे तो वेंटिलेटर पे चढ़ा देते हैं। सो आई जस्ट वांटेड टू क्लियर ऑल दिस थिंग्स के फ्रॉम अ लेबोरेटरी पर्सपेक्टिव, कोई पेशेंट पॉजिटिव आता है या नेगेटिव आता है, इट मेक्स नो डिफरेंस टू मी, अल्टीमेटली अ रिजल्ट इज अ रिजल्ट। आई विश दैट पेशेंट्स डोंट टर्न आउट टू बी पॉजिटिव, बट नो लैब विल डेलिबरेटली गिव यू अ पॉजिटिव रिपोर्ट कि भाई लैब में आपने दिया है तो रिपोर्ट पॉजिटिव ही आ जाएगी, तो टेस्ट मत कराओ एंड ऑल दोस काइंड ऑफ थिंग्स। एंड अगेन हॉस्पिटल्स में भी देर इज, इस वक्त सिचुएशन ऐसी है कि हॉस्पिटलों के बाहर लाइन लगी हुई है पेशेंट की, ओके, सो इट इज नॉट इन एनी हॉस्पिटल इंटरेस्ट कि वो पेशेंट का स्टे वहाँ पे प्रॉब्लम करे डेलिबरेटली, कोई हॉस्पिटल को उसमें, बिकॉज वहां पे लाइन लगी हुई पेशेंट की, आज एक पेशेंट जा रहा है हॉस्पिटल के बाहर तो 4 और लाइन में खड़े हैं उनको अंदर लेने के लिए। यस सर, पेशेंट्स हु आर फाइटिंग फॉर देयर लाइफ, सो हॉस्पिटल विल ऑलवेज प्रायोरिटाइज कि हो सके उतने पेशेंट जिनको ट्रीटमेंट की जरूरत है उनको वो एडमिट करे, और जो कंपैरेटिवली ठीक है उनको हो सके उतना जल्दी डिस्चार्ज करे, राइट? सो आई वॉन्टेड टू you know, clear the air on this also, that it is not in anybody's interest to have a problem with hospitalization or have a blood sorry, or COVID report positive and all those things. They are just, you know, WhatsApp pe koi soch ke apne man ki soch ke dal deta hai and then it starts spreading, it's a bad name for the medical community. And actually, उसके वजह से problems भी हुई है, लोगों ने डिले किया है 5 days 6 days बुखार है, but that fear and उसकी वजह से लोग टेस्ट कराने से डरते हैं, उसकी वजह से लोग हॉस्पिटल में नहीं जाना चाहते हैं, एंड अल्टीमेटली बहुत कुछ अनहोनी हो जाती है, फिर पछतावा करके कोई फायदा नहीं उस चीज का। सो थैंक यू सो मच।
thank you Dr. Pratik sir. I satisfied with your suggestion. Thank you. I think we can call it a day. I have to go back to my work. Yes, I understand. So thank you so much. Aur itna time nikal ke kafi achhi information and I think kafi positivity and जो सही चीज है इतने सारे जो मिथ्स थे वो काफी अच्छे से आपने क्लेरिफाई किए. सो थैंक यू सो मच. थैंक यू फॉर इतना टाइम निकाल के आने के लिए. थैंक यू शिल्पा मैडम. वेरी गुड अपॉर्चुनिटी टू स्पीक टू पीपल. अच्छा लगता है लोगों से बात करके. जनरली मौका नहीं मिलता है काम में से बात करने का. तो अच्छा लगा बात करके एंड आई विश आप ऐसे प्रोग्राम्स और करते रहे सो दैट यू नो इट विल क्रिएट मोर अवेयरनेस एंड अदर पीपल लाइक मी आल्सो कैन बेनिफिट फ्रॉम योर प्रोग्राम. Thank you so much. Thanks, sir. Lot of thanks. Thank you. Thank you everyone for joining. Superb. इसकी recording YouTube पे है. Thank you. And ये recording YouTube पे है.